अरे भाई ये हो गए ना भाई, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको आज की बात करो ना यार। यहाँ पर मेरी बात तो सुनो भाई। कि माता पिता अपने बच्चे को ठीक करने के लिए वो सिरप पिलाते हैं, क्यों? कि उनका बच्चा ठीक हो जाए। यहाँ तो उस सिरप ने बच्चों की जान ले ली। मोहन यादव जी जिस दिन बच्चे मरते जा रहे थे वो आसाम में गेंडे और हाथी के साथ रीले बनवा रहे थे। 70% IAS जो जिले में जाते हैं वो बीजेपी का बाजा बजा रहे हैं, सरकार का बाजा बजा रहे हैं। धड़ल्ले से लाइसेंस आप देते हो मेडिकल स्टोर्स को, धड़ल्ले से लाइसेंस आप देते हो निजी अस्पतालों को। तो सरकार के अंदर लचर व्यवस्था है, उसने हत्या की है उन मासूमों की, और हत्या के दोषी जितनी वो कंपनी है उतने ही स्वास्थ्य मंत्री और मुख्यमंत्री शिवराजन शुक्ला जी हैं। इस्तीफा दे दो आप, इसी में आपकी भलाई है। आपकी अनुमति के बिना ही यदि ये जहर हमारे नौनिहाल बच्चों को मार रहा है तो फिर आप क्या कर रहे हो? नमस्कार, आप देख रहे हैं पतंगड़। मैं हूं आपके साथ अमन श्रीवास्तव। इस वक्त मैं मौजूद हूं मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में, और जिस तरीके से मध्य प्रदेश में निरंतर 2-3 दिनों से एक घटना सामने आ रही है जो कि कफ सिरप की घटना है, जिसमें तमाम बच्चों की मौत हुई। आज वो संख्या 17 हो गई है, और अभी भी कुछ बच्चे हैं जो नागपुर हॉस्पिटल में भर्ती हैं, जिसको लेकर आज मध्य प्रदेश के कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी आज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो पत्रकारों से बात करेंगे। और अभी एक दिन पहले कल ही जीतू पटवारी नागपुर हॉस्पिटल पहुंचे, जहां पर उन्होंने बच्चों के परिजनों से बात की, जो बच्चे वहां पर भर्ती हैं उनसे बात की। और छिंदवाड़ा में भी उन पेरेंट्स से वो मिले जिनके बच्चे की मृत्यु हो गई है और जो अभी भर्ती हैं। तो उसको लेकर आज जीतू पटवारी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। मुख्यमंत्री लगाने से क्यों डर रहे हैं, समझ में आना चाहिए। दूसरा, जो PS स्वास्थ्य यादव जी, क्या वो यादव जी इसलिए नहीं हटेंगे? उसके लिए क्या लड़ सकता है? एक भी सरकारी हॉस्पिटल जब हर महीने ऑडिट होता है, जो ड्रग्स जो दवाइयाँ मिलती है उसकी सैंपलिंग होती है, उसके आधार पर उसको परमिशन मिलती। क्या मध्य प्रदेश में हर साल व्यवस्थित होता है? अरे भाई ये हो गए ना भाई, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको आज की बात करो ना यार। यहाँ पर मेरी बात तो सुनो भाई, तुम तो समझदार हो। मैंने कल आज वहां जाकर के जितनी प्रकार से हो सकता है वो सब करा है। हम आज अपने पूरे दिन की बात करें, आप बात मान के चलिएगा, सरकार ने हर विषय का मौके पे जाकर के, यहाँ तक कि बड़ा कलेक्टर ने इसको नोटिफाइड किया पर्टिकुलर ड्रग्स को, जिससे मोते हो रही, तो उसको 100 फोन हुआ, दूसरे दिन उसको हटाया। छिंदवाड़ा कलेक्टर को हटाया, दूसरा नया लड़का कमिश्नर गया। तो ये इस तरह की सरकार आखिर क्या मैसेज देना चाहिए? क्यों हटाया था? जब इतनी भयावता चल रही थी तो जो कलेक्टर पहले से वहाँ पदस्थ था वो व्यवस्था को जल्दी से कंट्रोल कर सकता था, उसको हटा दिया। मतलब 2 कारण हो सकते हैं। एक तो ये कि उसको और ज्यादा उस पर आरोप प्रत्यारोप किया, जिम्मेवारी तो कलेक्टर की थी, तो उसको वहां से हटा के ध्यान भटकाना, मतलब इधर हत्याएं हो रही है और आप ध्यान भटकाने की प्रोसेस कर रहे हो। दूसरा, अब नया कलेक्टर है सर, ये क्या मैसेज है इस सरकार का? मुख्यमंत्री जी, मुझे पूरे मध्य प्रदेश को सारी मीडिया जानती है, आपकी भारतीय जनता पार्टी को भी और सारे जो राजनीतिक जीवन उनको भी पता है कि आदरणीय शुक्ला जी मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं और आप उनको रोकना चाहते हैं। तो आपकी ये अंदरूनी लड़ाई अपनी जगह हो सकती है, पद आएगा जाएगा ये अपनी जगह हो सकती है, हम राजनीति में अपनी बात कहेंगे, आरोप प्रत्यारोप होंगे, ये भी अपनी जगह हो सकती है, आप सफेद होंगे ये भी अपनी जगह हो सकती है। पर इस वक्त मुख्यमंत्री जी, स्वास्थ्य मंत्री जी की पूरी जिम्मेवारी थी, लगातार होते हो, लगातार आप क्यों नहीं हटा रहे हो? क्या कारण है आपको? किसका डर है? 25 बच्चों की जान एक तरह से ले ली आपके सिस्टम ने, और आप मौन बने बैठे और मुझे कहते हो जीतू पटवारी कांग्रेस अध्यक्ष की बातें करता है। मैंने ये कहा कि मुख्यमंत्री जी आपको पहले आना था, पहले जानना था, स्वास्थ्य मंत्री को जाना, आज तक क्यों नहीं पहुंचा? राजेश शुक्ला क्यों प्रभारी मंत्री नहीं गया? प्रभारी मंत्री क्यों बनाते हो आप? प्रभारी मंत्री राकेश सिंह ने वहां को आज तक क्यों नहीं पहुंचे?
क्या लाजी जब ये स्वास्थ्य को पहुंचा, जब इतनी बड़ी घटना हुई तो कोई अधिकारी रिस्पॉन्सिबल तो होता है, उसको भी तो डाला था उस विभाग के। जहाँ तक सरकारी दवाइयों की सप्लाई का सवाल है, ये कोई भी दवाई हमारे गवर्नमेंट सप्लाई में नहीं है और ये दवाई किस प्रकार से यहाँ पर आई है उन सब की जांच हो रही है। जो इसमें संबंधित अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने इसको समय पे चेक क्यों नहीं किया, इन सब चीज़ों पर हम लोग बहुत गंभीरता से किस पर काम कर रहे हैं। वो किससे कह रहे हैं? स्वास्थ्य मंत्री ये बात किसको बता रहे हैं और किससे कह रहे हैं? भाई आपकी सरकार है, आपकी पुलिस है, आपका प्रशासन है, आपका ड्रग कंट्रोलर है। आपकी अनुमति के बिना ही यदि ये जहर हमारे नौनिहाल बच्चों को मार रहा है तो फिर आप क्या कर रहे हो? आप क्यों पद पे बैठे हो? आपको तो अब तक यदि आप में संवेदना होती, थोड़ी बहुत नैतिकता होती और शर्म होती तो आप तो अब तक अपने पद से उतर जाते। और 17 से 18 बच्चों की जो मौत हुई है, ये पूरे मध्य प्रदेश की माओ की ये गुहार है। ये पूरे मध्य प्रदेश की माओ ने इस चीज के लिए अपनी झोली फैलाकर जो सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, उनसे ये एक न्याय की मांग कर रही है कि हमारे बच्चों को वापस दो। मैं ये समझता हूँ कि हम उनके जो बच्चे हैं, उनकी जो पीड़ा है, जिनके घरों के अंदर मौत हुई है, ये एक कहीं ना कहीं सिस्टम की और भारतीय जनता पार्टी की सरकार की लापरवाही है। कब सिर्फ जिससे जो एक नॉर्मल की चीज है, जो नॉर्मल फीवर आने पर जब खांसी हो जाती है, परिवारजन उनके माता पिता अपने बच्चे को ठीक करने के लिए वो सिरप पिलाते हैं। क्यों? कि उनका बच्चा ठीक हो जाए। यहाँ तो उस सिरप ने बच्चों की जान ले ली। अब वो ये जो बात कह रहे हैं कि सरकारी सप्लाई में ये दवाई नहीं थी, प्राइवेट में आई है, तो ये बात हो गई कि अगर ऐसा ही है तो मैं तो चाहूंगा कि जो स्वास्थ्य मंत्री उप मुख्यमंत्री हैं, सबसे पहले सारे प्राइवेट हॉस्पिटल बंद करवाएं, प्राइवेट दवाखाना बंद करवाएं, प्राइवेट मेडिकल स्टोर्स जो है वो बंद करवाएं, तब ना आप कंट्रोल कर पाओगे। धड़ल्ले से लाइसेंस आप देते हो मेडिकल स्टोर्स को, धड़ल्ले से लाइसेंस आप देते हो निजी अस्पतालों को, और अब जब किसी दवाई से 14 मासूम बच्चों की मृत्यु हो गई, जो संख्या बढ़कर 18 हो गई है, और उसमें से कई मासूम अभी भी अपने जीवन मृत्यु के बीच झूल रहे हैं नागपुर में, आप बयान दे रहे हो कि सरकारी उसमें नहीं था। जो कंपनी बंद हो गई उसको दूसरे नाम से चालू करवा लिया गया। पैसे ले लेके आप ड्रग माफिया और ये फार्मास्यूटिकल माफिया को बचाने का काम कर रहे हैं। मुझे तो ये लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर अगर कोई राक्षस बैठा है, जो ये दानव जिसने बच्चों की बलि ली है उसको बचाने का काम कर रहा है कंपनी को, तो वो है हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री उप मुख्यमंत्री हैं, वो हमारे ये शुक्ला जी हैं। मतलब एक स्वास्थ्य मंत्री जो स्वयं उप मुख्यमंत्री ऐसी निर्लजतापूर्ण बात कैसे कर सकता है कि साहब सरकारी उसमें नहीं था। सरकारी में तो बहुत कुछ नहीं आता है। जिस गाड़ी में आप बैठे हो वो भी प्राइवेट कंपनी बनाती है, तो फिर क्या करोगे? गाड़ी से उतर जाओगे? आपकी बातें निर्लजतापूर्ण है, आप निर्लजतापूर्ण है, और आपके मुख्यमंत्री जिसको हाथी देखने से फुर्सत नहीं है, जो कांग्रेस की बातों को ओछा बातें बता रहा है, ओछे तो आप और आपकी मानसिकता है। विषैली मानसिकता के कारण और जो सरकार के अंदर लचर व्यवस्था है, उसने हत्या की है उन मासूमों की, और हत्या के दोषी जितनी वो कंपनी है उतने ही स्वास्थ्य मंत्री और मुख्यमंत्री श्री राजन शुक्ला जी हैं। इस्तीफा दे दो आप, इसी में आपकी भलाई है। उस पर जो ड्रग्स कंट्रोलर होता है मध्य प्रदेश स्तर का या फिर जिला स्तर के जो ड्रग कंट्रोलर होते हैं, सबके दवाइयों पर कमीशन है, और छोटे मोटे नहीं है, 50% से ऊपर कमीशन। ये बात कोई आरोप की नहीं है, ये आप लोग भी सब जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, सिस्टम भी जानता है, मुख्यमंत्री भी जानता है, या कोई डॉक्टर हो मेडिकल से जुड़ा हुआ, वो सब जानते हैं इस बात को कि बिना कमीशन से आप कोई भी ड्रग्स को परमिशन नहीं मिलती। भाई मध्य प्रदेश का दुर्भाग्य ये है कि इस सरकार में घोर असंवेदनशील और निर्लज्ज मंत्री और मुख्यमंत्री हैं। मुख्यमंत्री वहाँ हाथियों को गन्ना खिला रहे हैं, 26 बच्चे मर जाते हैं, तब मुख्यमंत्री घटनास्थल पर पहुंचते हैं। विपक्ष के बाद सत्ता जाग रही है। ये क्या हो रहा है इस मध्य प्रदेश में? और मैं तो फिर से पूछता हूं कि स्वास्थ्य मंत्री आप ये बात किसको बता रहे हैं कि आपके बैन और प्रतिबंध के बावजूद ये दवाई बिक रही थी? तो इससे तो आप अपनी ही अक्षमता को खुद सर्टिफाइड कर रहे हैं। वो ध्यान रखेंगे। जब मैंने परिवार में कुछ बात की तो परिवार जनों ने कहा किसी प्रकार के शासन से इलाज के लिए नहीं मिली, और रोज 50,000 40,000 रुपये खर्चा हुआ बच्चों को। सारे गति को फेलियर हुआ ही हुआ, उससे फेलियर आपके सब एक तरह से धीरे धीरे वही, पर
ब्रेन पे सोचा मतलब कोई 100% है, कोई 70% है, एक तरह से ब्रेन डेड की स्थिति की प्रोसेस होती है। तो मुझे डॉक्टर ने समझाया कुल मिला के 25% को अगर हम चिन्हित कर पा रहे हैं कि मल्टीप्लेयर ड्रग्स के कारण कितने बच्चों की मौत की कगार पर ले गए मध्य प्रदेश में, तो फिर मध्य प्रदेश की जांच नहीं होनी चाहिए कि पिछले 2 साल में ऐसे 9000 बच्चे कितने शामिल हुए। अगर पकड़ में अब आए घटना पर इससे पहले पिछले 2 साल जब से मोहन यादव मुख्यमंत्री बने से कोई राजनीतिक विषय नहीं है, तो क्या इस तरह SIT के माध्यम से शासन कोई प्रयास करेगा कि हम इस तरह के ड्रग्स को बेचते रहे और तमिलनाडु में बेंड कर दिया, उसके बाद के 8 दिन हमें बेंड करने में लगे। हमारा स्वास्थ्य मंत्री कहता रहा कि इस तरह के कोई तत्व नहीं मिल रहे हैं जिसमें बच्चों की मतलब किडनी फेलियर होता है, ये ऑफिशियल बयान है। तो मैं मानता हूँ कि ये सब बातें अखबारों में आ रही है, इनकी संवेदनहीनता की आ रही है, इनकी लापरवाही की आ रही है, मंत्री के बयान की आ रही है, मुख्यमंत्री का गए उसकी भी आ रही है। मैं कोई भी अधिकतर ऊँची बात करके मुख्यमंत्री को समय पे जानना था, वो सब बातें आप महसूस कराते हैं, आपको भी एहसास हो रहा है। सवाल ये है कि अब इसके आगे क्या करें और ऐसी घटना घटी क्या जो ड्रग कंट्रोलर है उसका कमीशन दवाइयों में खरीदी में बिक्री में कमीशन होता है। एक असंवेदनशील सरकार मध्य प्रदेश में चल रही है। मोहन यादव जी जिस दिन बच्चे मरते जा रहे थे वो आसाम में गेंडे और हाथी के साथ रीले बनवा रहे थे। ऐसे तो हमारे मुख्यमंत्री हैं, तो सोचिए मध्य प्रदेश की स्थिति क्या होगी। लगातार जिस तरीके से बच्चों की मौतें हो रही हैं वो साफ साफ बता रहा है कि यहाँ पे पूरा सिस्टम ध्वस्त हो चुका है। यहाँ पे स्वास्थ्य मंत्री को अभी तक बर्खास्त नहीं किया गया है, सिर्फ खाना पूर्ति के लिए डॉक्टर को सस्पेंड कर दिया, कभी इस अधिकारी को कर दिया। अरे आप स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा लीजिए ना। और लगातार ये जो छोटे छोटे नौनिहाल बच्चे जो चले गए इनको आप मुआवजा दीजिए, 1-1 करोड़ रुपए दीजिए, 2-2 करोड़ रुपए दीजिए करके बनता है। सारी ट्रेनिंग्स होती है उनकी, उसके बाद शासन व्यवस्था तंत्र कैसे चलता है उसके लिए उनको एक सर्विस बुक दी जाती है, उसके रूल के हिसाब से उनको शासन करना होता है या प्रशासन चलाना होता है। देखने में आता है कि 90% IAS 70% IAS जो जिले में जाते हैं वो बीजेपी का बाजा बजा रहे हैं, सरकार का बाजा बजा रहे हैं और विपक्ष पर यातनाएं करते हैं। तो सबसे पहले आपकी कॉन्फ्रेंस में ये मुद्दा आना चाहिए कि जो कुर्सी होती है वो आम आदमी के लिए होती है, पार्टी के लिए नहीं होती, विचार के लिए नहीं होती। तो जो IAS चड्डी पहन के घूम रहे हैं वो अपनी चड्डी के बटन लगा के रखें। इस ट्रेनिंग में मैं आप सबसे यहाँ से आग्रह कर रहा हूँ कि आप सबको सुधरना पड़ेगा, सर्विस रूल के बुक के रूल को मानना पड़ेगा, अन्यथा समय एक जैसा नहीं चलता। ये भी शायद आपको समय परिस्थिति काल पता होगा, तो विद्वान लोग होते हैं। तो मेरा आग्रह उनसे कि सर्विस रूल के हिसाब से अपने पद के दायित्व को निर्वाह करना चाहिए। कैंडल मार्च निकाली जाएगी, बिल्कुल करेंगे। ब्लॉक स्तर से लेके पंचायत स्तर, जिले में सब जगह इस असंवेदनशील सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया जाएगा। आदरणीय मुख्यमंत्री जी, मैं यहाँ पे नागपुर में हम सब आए हैं, सारे ये पेशेंट के जितने भी बच्चे भर्ती हैं उनके पेरेंट्स हैं। यहाँ पे इलाज तो हो रहा है पर वही परेशानी है कि बच्चे सारे क्रिटिकल। मध्य प्रदेश शासन को अभी थोड़ी सी प्रयास इस बात का करना चाहिए कि कैसे हम सहायता करें। यहाँ एक RR की एक मशीन की आवश्यकता है, वो भी डॉक्टर प्रयास कर रहे हैं पर अभी तक अवेलेबल नहीं हुई। मैं फिर से मध्य प्रदेश शासन के मुख्यमंत्री से आग्रह करता हूँ उसमें बहुत गंभीरता से किसी भी बात की लीपापोती के बजाय गंभीर कैसे हम प्रयास करें, इसका शासन स्तर पर एक तरह से व्यवस्था होनी चाहिए। मैं इसका आग्रह फिर से आपसे करूँ। धन्यवाद।